बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं आपका दोस्त शाहिद रशीद आपको अपने यूट्यूब चैनल लाइव स्टॉक विद शाहिद में खुश आमदीद करता हूँ। प्यारे दोस्तों, ये जो मैं आपको जानवर दिखा रहा हूँ ये गाय की बछड़ी है जो एक फ्रीजन ऑस्ट्रेलियन नस्ल की है। इसको गुलाबी नुकरी कहती हैं। ये एक कीमती जानवर है। ये 2-2.5 माह का जानवर 1.5 से 2 लाख में फ़रोख्त होता है। प्यारे दोस्तों, ये एक बहुत ही खूबसूरत और ज़्यादा दूध देने वाला जानवर है। साथियों, इस नस्ल के जानवर का पूरा साल ख्याल रखा जाए तो ये 1 साल में अपना कद और वज़न पूरा कर लेती है और हीट में आकर गब्बन होकर बच्चे को जन्म दे देती है। प्यारे दोस्तों, इस नस्ल के जानवर के जन्म लेने से लेकर 1 साल की उम्र तक हमें इसका पूरा ख्याल रखना होता है। जैसा कि बछड़ी को माँ का 4 माह तक दूध लाजमी पिलाएं और पेट भर कर पिलाएँ। प्यारे दोस्तों, जब ये बच्चे होते हैं तो मिट्टी को लाजमी खाते हैं, तो इनके पेट के कीड़ों का भी ख्याल रखें, यानी कि पेट के कीड़े मारने वाली दवा भी लाजमी दें। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल वाले बटन को दबाकर आल पर क्लिक कर लें। हर 15 दिन के बाद सुबह सुबह खाली पेट के कीड़े मारने वाली दवाई आप लाजमी दें और साथ अच्छा सा मिनरल मिक्सचर जैसा कि वाइट गोल्ड का भी इस्तेमाल करते रहें। मिनरल मिक्सचर का इस्तेमाल 15 दिन की उम्र से शुरू कर दें। 15 दिन से लेकर 2 माह की उम्र तक 5 ग्राम दें और 2 माह से लेकर 4 माह की उम्र तक 10 ग्राम रोज़ाना दें। प्यारे दोस्तों, 4 माह से लेकर 8 माह तक खुराक 25 ग्राम कर दें और साथ में सब्ज़ चारा और खुश्क चारा के साथ साथ खल, वंडा, अनाज, दाना, मिश्रण वगैरह का भी इस्तेमाल करते रहें। प्यारे दोस्तों, इस नस्ल की बछड़ियाँ 9 से 10 माह की उम्र में गब्बन होकर बच्चे को जन्म दे देती हैं, जिससे हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। और जब ये बच्चा देने के करीब होती हैं, यानी कि जब ये तैयार हो जाती हैं, तो उस वक्त इनकी कीमत 9 से 10 लाख होती है। प्यारे दोस्तों, ये जो मैं आप लोगों को बछड़ी दिखा रहा हूँ इसकी उम्र अभी 10 दिन की है। अगर इसका पूरा ख्याल रखा जाए तो 2 साल के बाद ये एक खूबसूरत गाय होगी जिसकी 9 से 10 लाख रुपए कीमत होगी। प्यारे दोस्तों, ये दूध देने में भी बहुत ही शानदार जानवर हैं जो एक वक्त का 30 से 35 लीटर दूध देती हैं। अगर इनको प्रॉपर मिनरल मिक्सचर, खल, वंडा, अनाज, दाना, मिश्रण का इस्तेमाल करते रहें तो ये 40 से 45 लीटर को दूध को पहुंच जाती हैं, जिससे हम फार्मर भाइयों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। प्यारे दोस्तों, मेरी वीडियो कैसी लगी लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। अगर इस वीडियो के मतलब आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स कीजिएगा, मैं आप लोगों को उसका जवाब दूंगा। तो अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ, फिर मिलूँगा एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे। अल्लाह हाफ़िज़।